साहू है और मैं समोंगा टीम से एस्क्लेपियस फाइटर हूँ और आज हम आए हैं अपने प्रोडक्ट यूजर के पास। तो आइए इनसे जानते हैं। नमस्कार दीदी। नमस्कार दीदी, आपका नाम? सुनीता साहू, आप कहाँ से हैं? समोदा जी। आपको क्या प्रॉब्लम था? मतलब खांसी आवत रही से बहुत दिन से, कितना महीना? और कम से कम 8-9 महीने हो गई से खांसा, बहुत खांसी रही से, ठीक है नहीं होती रही से। यहाँ के गांव पे डॉक्टर के पास दवाई वही खाते हैं तबियत। तो आप आराम कहाँ से? अब मैं हाँ ऐसे ना समूह जुड़े रहना तब मोला नीलम दीदी मन है सब है, तब वो मन हाँ ऐसी चर्चा चलावत रही से, तब मुझे बोले हाँ कि मोला खांसी बहुत ज्यादा है, ऐसे करके तब फिर दवाई बताई थी मन हाँ एकदम ऐसे दवाई लेना ये वाला दवाई, तब मोला आराम लगी। तो अभी आप बिल्कुल ठीक हो गए? हाँ अभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कितना दिन हो गया? मोला लगा मतलब 1.5 साल हो गया। सर्दी होती नहीं। बहुत बढ़िया, धन्यवाद दीदी। दोस्तों, देखा कि आप लोग हमारे संस्था का पंच तुलसी माता इस्तेमाल करने से दीदी को 8-9 महीने से होने वाले खांसी जैसे प्रॉब्लम में आराम मिला है। तो धन्यवाद करना चाहेंगे हमारी संस्था को जिसने इतना बेहतरीन प्रोडक्ट बनाया, और मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझे इतना बेहतरीन प्लेटफॉर्म मिला जहाँ से मैं लोगों को स्वास्थ्य लाभ दे पा रही हूँ, साथ साथ इनकम कर पा रही हूँ। धन्यवाद संजीव सर, धन्यवाद हमारे टीम, जिनकी बदौलत आज हम लोगों को इतना अच्छा स्वास्थ्य लाभ दे रहे हैं।